4 নম্বর প্রশ্ন পিলা নাম কুচি নিম্নলিখিত প্রশ্নগুড়ির সংক্ষিপ্ত উত্তর আবশ্যক তেমন আমি কোশ্চিন এটি গোটে গোটে করি দেখিয়া বর্তমান প্রথম প্রশ্ন পিলা নাম কম কুচি না সমীকরণ দিয়া যাই দুইটি কে এক্স প্লস এম ওয়াই প্লস ফোর সমান জিরো এবং টু এক্স প্লস ওয়াই প্লস ওয়ান সমান জিরো পচারা যাই যে সমীকরণ দুইটি অসঙ্গত অনেক কে অনুপাত এইচ র ମାନ ବାହାର କର ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି। ତ ପିଲାମାନେ ଦେଖ ଅସଙ୍ଗତ ଯେତେବେଳେ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟା ହୁଅନ୍ତି ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଟେବୁଲରୁ ଯେ ତାଙ୍କର ଏ ୱାନ୍ ଏ ଟୁ ଏବଂ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ ଏବଂ ସି ୱାନ୍ ସି ଟୁ ମାନଙ୍କ ଭିତରେ ସମ୍ପର୍କ ଏଇଟା ରୁହେ। ତେଣୁ ଯଦି ଆମର ଅସଙ୍ଗତ ସମ୍ପର୍କ ଏଇଟା ରହିବ ତେଣୁ ଏହାକୁ ଆମେ ବ୍ୟବହାର କରିକି କେ ଅନୁପାତ ଆମର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ବାହାର କରିବା। ତେଣୁ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଆମେ ଏଠାରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଏ ୱାନ୍ ବାଇ ଆମର ଅଛି କ'ଣ ନା ଏ ଟୁ ସମାନ ବି ୱାନ୍ ବାଇ ବି ଟୁ ସମାନ ସି ୱାନ୍ ବାଇ ସି ଟୁ ସେଇଠି ନଟି ଗଲୁଛୁ ନା ଏ ଜାଗାରେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୂଲ୍ୟ ସବୁ ଆମେ ପକେଇଦେବା। ତ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ଆସିଯିବ ମୂଲ୍ୟ ଏ ୱାନ୍ ଜାଗାରେ ଅଛି କେ, ଏ ଟୁ ଜାଗାରେ ଅଛି କ'ଣ ନା ଟୁ, ଆଉ ବି ୱାନ୍ ଜାଗାରେ ଅଛି ଏମ୍, ଆଉ ଆମର ବି ଟୁ ଜାଗାରେ ଅଛି ୱାନ୍, ନଟି ଗଲୁ ଆମର ସି ୱାନ୍ ଜାଗାରେ ଅଛି ଫୋର୍, ସି ଟୁ ଜାଗାରେ ଅଛି ୱାନ୍। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଆଉ ଏଠି ଆମେ ନଟି ଗଲୁ ଏଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ଆମର କୌଣସି କ'ଣ କାମ ନାହିଁ, ଏଇ ଦୁଇଟିଙ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଆମେ ବାହାର କରିପାରିବା। ତ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଇଠି ଆମର ଏମ୍କୁ ଆମେ ଯଦି କେ ତଳକୁ ନେଇ ଆସିବା ଏବଂ ଟୁକୁ ଯଦି ଆମେ ସେଠାକୁ ନେଇଯିବା ଉତ୍ତରଟା ଆମେ ପାଇଯିବା। ତ ଦେଖ ପିଲାମାନେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଏମ୍ ବାଇ ସରି କେ ବାଇ ଏମ୍ ସମାନ କ'ଣ ନା ଟୁ ବାଇ ୱାନ୍। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଦେଖ ଏଠାରେ କେ ବାଇ ଏମ୍ ଯେଉଁଟା ହେଉଛି ଟୁ ବାଇ ୱାନ୍, ତେଣୁ ଆମେ ଏଥିରେ କେ ଅନୁପାତ ଏମ୍ ସମାନ କ'ଣ ପାଉଛନ୍ତି ନା ଟୁ ଅନୁପାତ ଏକ। ଏଇଟା ହେଉଛି ପିଲାମାନେ ଆମର ଆନ୍ସର। ପିଲାମାନେ ଆମକୁ ଏଇ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦିଆଯାଇଛି ସେକେଣ୍ଡ ବିଟ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ କୁହାଯାଇଛି, ଆଉ ୱାନ୍ କମା ବିଟା ହେଉଛି ଏ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣର ଗୋଟେ ସମାଧାନ, ଆଉ ଯଦି ସମାଧାନ ହୁଏ ତାହେଲେ ବିଟାର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ବୋଲି ସେ ପଚାରିଛି। ତେଣୁ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଯଦି ୱାନ୍ କମା ବିଟା ଯଦି ଏ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣର ଆମର ସମାଧାନ ହେଉଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଏକ୍ସ ଆଉ ୱାଇ ଜାଗାରେ ଆମେ ଯେକୌଣସି ସମୀକରଣ ଫାର୍ଷ୍ଟ ହଉ କିମ୍ବା ସେକେଣ୍ଡ ହଉ ୱାନ୍ ଆଉ ବିଟା ପକେଇଲେ ସେଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ହେବ। ଯେହେତୁ ସମୀକରଣ ଏଇଟା ପ୍ରଶ୍ନରେ ଦିଆଯାଇଛି ଯେ ଏଇଟା ଆମର ସମାଧାନ ବୋଲି, ତେଣୁ ଆମେ ଏଇଟା ପକେଇ ପାରିବା। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଯଦି ଆମେ ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣରେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜାଗାରେ ୱାନ୍ କମା ବିଟା ପକାଉଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆମର ମୂଲ୍ୟ କ'ଣ ପାଉଛନ୍ତି ନା ଆମର ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣ ଅଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଟୁ ଇଣ୍ଟୁ ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ଆମେ ୱାନ୍ ପକେଇବା, ୱାଇ ଜାଗାରେ ବିଟା ପକେଇବା, ତ ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ କ'ଣ ବିଟା ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ ସମାନ ଜିରୋ। ତେଣୁ ଏଇଟା କ'ଣ ଆସିଯାଉଛି ନା ଟୁ ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ବିଟା ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ ସମାନ ଜିରୋ। ତ ଏଠି କ'ଣ ଆସିଛି ପିଲାମାନେ ଦେଖ ଥ୍ରୀ ବିଟା ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ସମାନ ଜିରୋ, ଏଠି ଆସିଲା କ'ଣ ନା ଥ୍ରୀ ବିଟା ହେଉଛି ଥ୍ରୀ ବିଟା ହେଉଛି ୱାନ୍, ଏଟା ଆସିଲା ଆମର ପ୍ରଥମ ଇକ୍ୱେସନରୁ ଏଇଟା ଆମର ଆସୁଛି ବର୍ତ୍ତମାନ। ନେକ୍ସଟ ପିଲାମାନେ ଦେଖିବା ଆମେ ଯଦି ଆମେ ଆମର ସେକେଣ୍ଡ ଇକ୍ୱେସନରେ ଯଦି ୱାନ୍ କମା ବିଟା ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ କ'ଣ ଆସୁଛି। ସେକେଣ୍ଡ ଇକ୍ୱେସନ୍ ପିଲାମାନେ ଆମ ସାମ୍ନାରେ ଥିଲା କ'ଣ ନା ସେଭେନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ସମାନ ଜିରୋ। ତୁମେ ଏଇଠି ଲେଖୁଛି ଆମର ଇକ୍ୱେସନ୍ଟା ଥିଲା କ'ଣ ନା ସେଭେନ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ସମାନ ଜିରୋ, ଏଇଟା ଥିଲା ଆମ ପାଖରେ। ୱାନ୍ କମା ବିଟା ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିବା ଏଠାରେ, ତ ଆମେ ଦେଖିବା କ'ଣ ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ୱାନ୍ ୱାଇ ଜାଗାରେ ବିଟା, ତ ସେଭେନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ସମାନ ଜିରୋ। ତ ଏଇଠି ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଏଇଟା ହେଉଛି ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ବିଟା ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ସମାନ ଜିରୋ, ଆଉ ଏଇଟା ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ବିଟା, ଆଉ ଏଇଟା କ'ଣ ସେଭେନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଆସୁଛି ଆମର କ'ଣ ନା ପ୍ଲସ୍ ସିକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ତ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ଏମିତି ଆସିଗଲା, ଆଉ ତାପରେ କ'ଣ ବିଟା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଠାରେ ବି ୱାନ୍ ଆସୁଛି। ତେଣୁ ପିଲାମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ ଯେ ଆମର ଦୁଇଟା ଯାକ ସମୀକରଣରେ ଆଉ ୱାନ୍ ତମର ଯେଉଁ ସମାଧାନ ୱାନ୍ କମା ବିଟାକୁ ପକେଇଲେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜାଗାରେ ବିଟା ୱାନ୍ ବାହାରୁଛି, ତେଣୁ ଏଠାରେ ଆନ୍ସର ହେଉଛି କ'ଣ ନା ବିଟା ସମାନ ୱାନ୍। ତିନି ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନରେ ପିଲାମାନେ ଆମକୁ ସମୀକରଣଟା ଦିଆହେଇଛି ଯେଉଁଟା ଥ୍ରୀ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟି ୱାଇ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ସମାନ ଜିରୋ, ଆଉ କୁହାଯାଇଛି ଏହା ଯେ ୱାନ୍ ୱାନ୍ ଏଇ ସମୀକରଣର ଏକ ସମାଧାନ, ଆଉ ତାହେଲେ ଆମକୁ ଟିର ମୂଲ୍ୟ ବାହାର କରିବାର ଅଛି। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ପିଲାମାନେ ଯଦି ୱାନ୍ ୱାନ୍ ହେଉଛି ଏଇ ସମୀକରଣର ଗୋଟେ ସମାଧାନ ତାହେଲେ ଏକ୍ସ ଏବଂ ୱାଇ ଜାଗାରେ ୱାନ୍ ଆଉ ୱାନ୍ର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇଲେ ଆମେ ସେଇଟା ସମାନ ଜିରୋ ହେବ। ତେଣୁ ତାହେଲେ ଆମେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜାଗାରେ ୱାନ୍ ୱାନ୍ ମୂଲ୍ୟ ପକେଇ ଦେଖିବା, ଥ୍ରୀ ଇଣ୍ଟୁ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଟି ଇଣ୍ଟୁ ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ସମାନ ଜିରୋ। ତେଣୁ ଥ୍ରୀ ପ୍ଲସ୍ ଟି ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ସମାନ ଜିରୋ, ଏଠୁ କ'ଣ ପାଉଛନ୍ତି ପିଲାମାନେ ଆମେ ଦେଖ ଥ୍ରୀ ପ୍ଲସ୍ ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ସିକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ସମାନ ଜିରୋ, ଟି ସମାନ ଥ୍ରୀ ଆମେ ପାଉଛନ୍ତି। ତେଣୁ ପିଲାମାନେ ଦେଖ ଏଠାରେ ଆମର ତେଣୁ ମୂଲ୍ୟ ଟିର ମୂଲ୍ୟ କ'ଣ ବାହାରିଲା ନା ଥ୍ରୀ, ତେଣୁ ଏଠାରେ ତୁମର ଆନ୍ସର ହେଉଛି
3। नेक्स्ट क्वेश्चन पिलाउन हम देखिबा आई भी क्वेश्चन पिलाउन हम कहूची जे tx माइनस 2y माइनस 10 समान 0 एही समीकरण समाधान जदि 1 1 हुए तबे t रो मूल्य केते हो बोली पचारजो हमकू त हम t रो मूल्य देख पिलाउन केते हो ना एटा जेहेतु समीकरण रो समाधान होची 1 1 त हम x आ y जगह रे 1 1 मूल्य पके देले समान 0 हि जबो त t x x 1 पगु जंदी माइनस 2 इनटू y जगह रे मध्ये 1 पगु जंदी माइनस 10 समान 0 त एटा हला कोन t माइनस 2 माइनस 10 समान 0 एटा हला t माइनस 12 इक्वल टू 0 एटा हम t रो मूल्य पिलाना कोन बाहर छि ना 12 त एटा पिलाने आंसर हे जाउ छ हमरो t इक्वल टू 12। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा पिलाने क्वेश्चन नंबर भी पिलाना हम कोन कहू ना कहू जे t रो क्यू मान पाए हमरो इक्वेशन रे देला वर्तमान कोन ना इक्वेशन देला tx प्लस 2y समान 0 समान 0 एटा गोटे आ गोटे देला हमरो 3x प्लस ty समान 0 हाँ इक्वेशन दीटा देला पचरा है जो टी रो क्यों मान पाए ये दीटा इक्वेशन सह समीकरण द्वय असंख्य समाधान संभव तेणु पे टी रो मूल्य आमको बाहर कर असंख्य समाधान अच्छा पिला जदि असंख्य समाधान ताले हमर जो टेबुल थिला टेबुल असंख्य समाधान रो कौन थिला जो हमरो कंडीशन टा असंख्य समाधान रो कंडीशन थिला ए वन बाय ए टू इक्वल टू कौन ना बी वन बाय बी टू इक्वल टू सी वन बाय सी टू एटा थिला पिला माने हमर समीकरण ए जो दुटा समीकरण जदि हमर असंख्य समाधान हवा पई तार कंडीशन होची पिला माने एटा तेनु आमे देखबाय थरे ए एकु व्यवहार करके टी रो मूल्य आमे बाहर करिया तो देखो पिला माने बर्तमान आम टी रो मूल्य के बाहर करवा तो देखो ये ए वन ए टू बी वन बी टू सब जगह मूल्य पकड़ तो देखो ये ए वन हूँ कौन ना टी आम ए टू हूँ थ्री इजिकल टू बी वन हूँ कौन ना टू आमर बी टू हूँ पुणे टी आम सी वन और सी टू दीटा कौन अच्छा ना जीरो जीरो तो बर्तमान आम ये दुटा व्यवहार करा व्यवहार करें बर्तमान बाहर करिया कौन ना टी रो मूल्य देखो पिला ये हम कौन पाँच ना पाँच टी बाय थ्री इज इक्वल टू टू बाय टी एक पाइले तेनालीर हम लिखिपर टी स्क्वायर समान कौन ना सिक्स तेनाली पे ये पाइबा कौन ना टी हूँ कौन ना प्लस माइनस रुट सिक्स यहाँ हूँ पे तुम आंसर हो नेक्स्ट क्वेश्चन देखा पिलाने भि आई क्वेश्चन पिला कौच दर्शाओ जे सिक्स एक्स माइनस थ्री वाई प्लस टेन समान जीरो और टू एक्स माइनस वाई प्लस नाइन समान जीरो सह समीकरण द्वय समाधान असंभव बोली आमको प्रमाण कर दर्शाओ जे अर्थात आम प्रमाण कर देखा तेनाली समीकरण दुईट पे कौन आम प्रथम लिखिद समीकरण दुईट आमको जो दि जाइए क्वेश्चन नंबर भि आई आम सल्व कर सिक्स एक्स माइनस थ्री वाई प्लस टेन समान जीरो यहाँ गोटे इक्वेशन आ गोटे समीकरण आमको दि जाए कौन ना टू एक्स माइनस वाई प्लस नाइन समान जीरो यहाँ आमको दि जाए एमती दुटा समीकरण दि जाए आम कहुच समाधान असंभव हे मैंने ये प्रमाण कराया समाधान असंभव बोली तो देख पे जो दुटा समीकरण दिगला समाधान असंभवटा के समाधान असंभव सेत जिते ए वन बै ए टू इक्वल टू बी वन बै बी टू नॉट इक्वल टू सी वन बै सी टू हम यहाँ जिते बता हूँ कौन ना आम समीकरण दुटा समाधान असंभव हमारे कंडीशन हूँ या तेनाली कंडीशन टी सैटिस्फाई हम तेल आम कही पार समीकरण दुईट कौन समाधान असंभव तो आम से करके देखा ये कंडीशन को सैटिस्फाई कर करुच्छे देख पे ये बाहर करवा प्रथम ए वन बै ए टू बाहर करके देखा तो देख ए वन बै ए टू कौन हूँ ए वन आम सिक्स अच्छी ए टू अच्छी टू तेनाली कौन बाहर ना थ्री बाहर से हिसाब से देखा बर्तमान बी वन बै बी टू कौन बाहर ना बी वन बै बी टू पे देख कौन बाहर बी वन अच्छी माइनस थ्री बी टू अच्छी माइनस वन तो ये बाहर मैं पे कौन ना थ्री बाहर ठीक था से भाई देख पे ये आम सी वन बै सी टू कौन बाहर पे देख आम ये कौन अच्छी सी वन अच्छी टेन सी वन अच्छी टेन आमर अच्छी सी टू अच्छी नाइन
तेणु यहाँ है टेन बै नाइन तेणु ये पे आम क्लीअर देखिपे ए वन बै ए टू जो ए वन बै ए टू आम बाहर थ्री बी वन बै ए टू बाहर थ्री जो सी वन बै सी टू बाहर टेन बै नाइन तेणु आम पूर्व कंडीशन को सैटिस्फाई करोटा ए वन बै ए टू बी वन बै बी टू एवं थ्री थ्री सन हे कि सी वन बै सी टू टेन बै नाइन जोटा कि ए दुटा अंक सागर सन हे ना तेणु ये सीटा लिखीद थ्री इक्वाल टू थ्री नट इक्वाल टू कौन हो टेन बै नाइन तेणु यठार कौन है ना आम तेणु यठार कौन ना प्रमाणित है आम कौन लिखिद आम लास्ट को ये जिन लिखिदार तेणु एठार प्रमाणित हेला जे ना समाधान असंभव तेणु यहाँ हम पे तुम आंसर ये सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे कौन कौन ना दर्शाओ जे 2x प्लस 5y इज इक्वल टू 17 एवं 5x प्लस 3y इज इक्वल टू 14 समीकरण देव कौन संगत एवं स्वतंत्र तो समीकरण दुटे पे प्रथम लिखीद समीकरण दुटा हूँ कौन ना 2x प्लस 5y इज इक्वल टू 17 आउ गोटे कौन ना आम समीकरण को पे आम एम लिखिपर 2x प्लस 5y माइनस 17 समान जीरो हूँ समीकरण आउ नेक्स्ट समीकरण कौन ना पे आम 5x प्लस 3y माइनस 14 इज इक्वल टू 0 यहाँ हूँ दुटा समीकरण आम पाखे अच्छी दुटा समीकरण को आम प्रश्न कौन कौन ना प्रमाण कर जो ये दुटा संगत और स्वतंत्र है तो देख पे संगत और स्वतंत्र केतबे से टेबुल मु तुमको जो कही प्रथम टेबुल कौन दि जाए ना समीकरण जो दुटा अच्छा संगत और स्वतंत्र केतबे ना जिते बार सूत्र हूँ कौन ना ए वन बै ए टू नट इक्वाल टू जदि हूँ बी वन बै बी टू ताल जाए समीकरण दुटा तुम कौन है संगत और स्वतंत्र है तेनालीरु देखा पे आम ए वन बै ए टू कौन हूँ बी वन बै बी टू कौन हूँ तुम देख ये पे एवान के पे देख टू ए टू हूँ कौन फाइव आपर देख पे आम ये बी वन टा के बी वन टा हूँ फाइव बी टू हूँ के तुम हो जा थ्री तो ये आम देख पे बाहर कर देखा बर्तमान ए वन बै ए टू हूँ कौन ना टू बै फाइव आपटे आम बी वन बै बी टू हो जाए कौन ना आम फाइव बै थ्री तो हम देखिपे पे टू बै फाइव टा नट इक्वाल टू हूँ कौन तुम फाइव बै थ्री तेणु ये आम कहीपर कौन ना ये आम प्रमाण बर्तमान है जेहेतु आम कौन ना ए वन बै ए टू नट इक्वाल टू बी वन बै बी टू कंडीशन जेहेतु सैटिस्फाई करुच्छे तो आम यहाँ कहीपर जेटा हूँ कौन ना आम समीकरण दी संगत और स्वतंत्र तेणु आम लास्ट को लिखिद अतएव एठारे समीकरण द्वय संगत ओ स्वतंत्र नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखा नेक्स्ट क्वेश्चन भी ट्रिपल आई पे कौन कहे कहे थ्री एक्स माइनस फाइव वाई माइनस टेन सवान जीरो सिक्स एक्स माइनस टेन वाई सवान जीरो समीकरण द्वय असंख्य समाधान रही आम प्रमाण करवा तेणु पे देख यठार समीकरण दुटा कौन हो थ्री एक्स माइनस फाइव वाई माइनस टेन सवान जीरो आउ गोटे समीकरण है सिक्स एक्स माइनस टेन वाई माइनस ट्वेंटी सवान जीरो समीकरण दुटार पे असंख्य समाधान अच्छी कहे से जिते असंख्य समाधान रोज पे आम ए वन बी वन सी वन ए टू बी टू सी टू मानक जो संपर्क रोचा कौन ना से टेबुल आमर संपर्क हूँ जिते असंख्य समाधान रोतर संपर्क हूँ ए वन बै ए टू इक्वाल टू बी वन बै बी टू इक्वाल टू सी वन बै सी टू यहाँ हूँ पे तुम असंख्य समाधान सूत्र अर्थात असंख्य समाधान जिते हम समीकरण यही सूत्र को सैटिस्फाई कर ए वन बी वन मान भर यह संपर्क रही ही समीकरण तुम असंख्य समाधान रेणु पे देखा आम ए वन बी वन सी वन ए टू बी टू सी टू भितर यह संपर्क अच्छी ना ना जदि अच्छी तालोटा कौन असंख्य समाधान प्रमाण हो तो बर्तमान देखिए आम कौन ना आम बाहर कर देखा देख पे ये किए किए ये हूँ ए वन ये हूँ ए टू
बर्तमान यहाँ माइनस फाइव हो माइनस टेन हो टू माइनस टेन हो सी वन ए माइनस ट्वेंटी हो टू तेनाली देखा ये पे कौन किए कौन हो आम जब बाहर करवा पे ए वन बै ए टू ए वन बै ए टू पे कौन हो थ्री बै सिक्स जोटा कि वन बै टू आपर हो कौन पे देख आमर बी वन बै बी टू कौन हो देख बी वन बै बी टू पे हो माइनस फाइव बै माइनस टेन जोटा कि कौन ना सी वन बै टू ठीक से पाने बाहर करवा सी वन बै सी टू सी वन बै सी टू आम कौन हो पाने माइनस टेन बै माइनस ट्वेंटी जोटा कि वन बै टू बाहर तो आम पे देखिपार कौन हो वन बै टू आउ बी वन बै बी टू ए सी वन बै सी टू सब थोड़ा मूल्य वन बै टू बाहर तेनालीरें आम देखिपे आम ये सूत्र सैटिस्फाई करूँ ये कौन समीकरण दीटा तेणु आम एठार देखिपार कौन ना वन बै टू इक्वल टू वन बै टू इक्वल टू वन बै टू यहाँ देखिपार तेणु आम अत लिखिदे पार कौन ना तेणु कौन हम ना तुम समीकरण द्वयर असंख्य समाधान रहिबो तो यहाँ हूँ पे तुम प्रमाण एमती हूँ तो ये देख पे ये वन बै टू वन बै टू वन बै टू सब जेहतु हमें कही पार असंख्य समाधान संभव बोली।